मुझे लेने की हर किसी की औकात नहीं है। आज कुछ ढंग की चीज खाऊंगा। यो चमन, मुझे बस अमीर लोग खाते हैं, ले ले। अमीर लोग बस हवा ही खाते हैं, क्योंकि तेरे में तो वही भरी है हवा। पर स्कूल में तो बोलते हैं कुरकुरे में प्लास्टिक होती है। अबे तू तो कुरकुरे की फर्स्ट कॉपी है ना। ओ यस, ओ नो, ओ यस, ओ नो। मैं हल्दीराम। मैं चमन हूँ, क्या करूँ फिर। मैं तो अपने बचपन की चीज ही खाऊंगा।